वीडियोस। मैं हूं आलिम आजाद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नोज रिलेटेड डिसऑर्डर यानी नाक से संबंधित समस्याओं के बारे में। दोस्तों, देखेंगे नाक से संबंधित कौन कौन सी समस्याएं पेशेंट में हो सकती हैं और उन समस्याओं के मुख्य कारण क्या है, यानी उनके कॉजेस क्या हैं जिनकी वजह से ये सब प्रॉब्लम क्रिएट होती है। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही कारगर एक्यूप्रेशर के पॉइंट्स बताऊंगा जिनको स्टिमुलेट करके आप पेशेंट को बहुत अच्छे रिजल्ट्स दे सकते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश आप लोगों से, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि चैनल की सबसे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। दोस्तों, नाक से जुड़ी समस्याएं ये किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो सकती है। दोस्तों, ये बच्चों को हो सकती है, ये यंगस्टर्स में हो सकती है, ये बुजुर्गों में भी हो सकती है। दोस्तों, आइए देखते हैं नाक से जुड़ी कौन कौन सी समस्याएं पेशेंट में हो सकती है। दोस्तों, कॉमन कोल्ड ये आम तौर पर किसी को भी हो सकती है, जैसे आपको भी हो सकती है, मुझे भी हो सकती है। एक दोस्तों, कुछ पेशेंट के अंदर ये कॉन्टिन्यूसली रहती है, यानी उनकी नाक लगातार बहने लगती है। दोस्तों, एलर्जी की वजह से पेशेंट को स्नीजिंग होनी शुरू हो जाती है, जिसको हम लोग छींके बोलते हैं। पेशेंट को बहुत ज्यादा छींके आने लगती है। दोस्तों, ब्लॉकेज ऑफ नोज यानी नाक बंद हो जाती है, जिसकी वजह से पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ होती है, छोड़ने में तकलीफ होती है। दोस्तों, साइनसाइटिस जिसको हम लोग साइनस भी बोलते हैं, इसकी भी प्रॉब्लम पेशेंट को शुरू हो जाती है और दोस्तों, इसमें पेशेंट को बहुत ज्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ता है। इसके बाद नाक पर सूजन आने लगती है। दोस्तों, ऐसी बहुत सारी समस्याएं पेशेंट में हो सकती है। दोस्तों, आइए अब हम बात करते हैं इन सब समस्याओं के मुख्य कारण क्या है, किन की वजह से ये सब प्रॉब्लम क्रिएट होती है। दोस्तों, अभी तक कोई भी इसका स्पेसिफिक कॉज नहीं है जिसको हम लोग बोल सकते हैं कि इसी की वजह से ये सब प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। लेकिन आमतौर पर प्रैक्टिस में ये देखने में नजर आया है, कुछ लोगों में ये सब प्रॉब्लम एटमॉस्फेयर जब चेंज होता है, जब ये प्रॉब्लम शुरू होने लगती है। और दोस्तों, कुछ लोगों में बैक्टीरिया की वजह से, गंदगी की वजह से ये सब प्रॉब्लम क्रिएट होने के काफी चांसेस रहते हैं। दोस्तों, आइए देखते हैं नाक से जुड़ी समस्याओं के एक्यूप्रेशर के पॉइंट्स हमारी बॉडी में कहां पर है। दोस्तों, हमारे हाथ में आपको ब्लैक कलर से मार्क पॉइंट आपको नजर आ रहे होंगे। दोस्तों, ये नाक से संबंधित बहुत अच्छे और कारगर पॉइंट है। दोस्तों, हमारी पांचों उंगलियों में जो ब्लैक कलर से मार्क पॉइंट आपको नजर आ रहा है, ये बेसिकली जो साइनसाइटिस की जो प्रॉब्लम होती है, जो साइनस की प्रॉब्लम है, उसके लिए ये सबसे कारगर पॉइंट है। दोस्तों, जिस पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ हो रही हो, सांस लेने में या सांस छोड़ने में उनको बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही हो, उनके लिए ये सबसे कारगर पॉइंट है। दोस्तों, यहाँ पर हमें थेरेपी कैसे करनी है, किसी भी कुंद चीज से, प्रोब से या फिर अपने हाथ की उंगली की मदद से आप इन पॉइंट को स्टिमुलेट कर सकते हैं। इनको प्रेस कीजिए, फिर छोड़ दीजिए, एक बार फिर प्रेस कीजिए, फिर छोड़ दीजिए, या फिर किसी भी प्रोब की मदद से इनको एक बार डीप प्रेस कीजिए, देन रिलैक्स, अगेन डीप प्रेस, देन रिलैक्स। करने के बाद आप देखिएगा पेशेंट को काफी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। वही दोस्तों, ये हाथ के अंगूठे में ब्लैक कलर से मार्क पॉइंट आपको नजर आ रहा होगा। दोस्तों, ये भी नाक से संबंधित समस्याओं के पॉइंट है। दोस्तों, ये मेडुला का पॉइंट है, ये हमारी गर्दन के पॉइंट है और ये एड्रेनल ग्लैंड के पॉइंट है। दोस्तों, इन्हें अपने हाथ की उंगली की मदद से या किसी भी प्रोब की मदद से आप इनको स्टिमुलेट कीजिए, इनको प्रेस कीजिए, फिर छोड़ दीजिए, अगेन डीप प्रेस, देन रिलैक्स। हाथ की उंगली की मदद से इनको एक दबा करके स्टिमुलेट कीजिए, फिर छोड़ दीजिए, फिर दबाइए, फिर छोड़ दीजिए। करने के बाद आप देखिएगा पेशेंट की जो नाक बह रही थी, पेशेंट को जो सांस लेने में तकलीफ हो रही थी, उसमें पेशेंट को बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। वहीं दोस्तों, ये किडनी का रेफ्लेक्सोलॉजी का पॉइंट है, इसको भी हमें स्टिमुलेट करना है। इसी के साथ साथ ये नीचे में कुछ पॉइंट आ रहे हैं, इन्हें भी हमें स्टिमुलेट करना है। किसी भी प्रोब की मदद से, अपने हाथ की उंगली की मदद से आप इन पॉइंट्स को स्टिमुलेट कर सकते हैं। इनको डीप प्रेस कीजिए, फिर छोड़ दीजिए, अगेन डीप प्रेस कीजिए, फिर छोड़ दीजिए।
करने के बाद आप देखिएगा पेशेंट को जो प्रॉब्लम हो रही थी उसमें पेशेंट को बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों हमारी प्रॉब्लम तो बहुत पुरानी है, ये एक दिन में खत्म नहीं हो सकती। जब आप इन पॉइंट्स पर आप डेली एक्यूप्रेशर करेंगे तो 10 से 15 दिन के बाद आप देखिएगा जो पेशेंट को जो प्रॉब्लम हो रही थी उसमें पेशेंट को काफी रिलीफ नजर आएगा। दोस्तों ये थेरेपी आपको दिन में 3 बार करनी है और लगभग 10 से 15 मिनट आपको इन पॉइंट्स पर स्टिमुलेट करना है। करने के बाद आप देखेगा कि पेशेंट को जो भी प्रॉब्लम हो रही थी नाक से संबंधित उसमें पेशेंट को बहुत आराम नजर आएगा। दोस्तों आइए अब देखते हैं नाक से संबंधित समस्याओं के एक्यूप्रेशर के पॉइंट्स हमारी नाक पर, हमारे फेस पर और हमारे हेड में कहां पर है। दोस्तों ये एक हेड मॉडल है और इससे आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं। आप देखिए फ्रंट में आपको नोज के पास में 2 ब्लैक कलर से मार्क पॉइंट आपको नजर आ रहे होंगे, एक राइट साइड में, एक लेफ्ट साइड में। दोस्तों जिन पेशेंट की नाक ब्लॉक हो जाती है, जिनको सांस लेने में बहुत ज्यादा कठिनाई होती है, अच्छे से सांस नहीं ले पाते हैं और अच्छे से सांस भी नहीं छोड़ पाते हैं, दोस्तों उनके लिए ये सबसे कारगर पॉइंट है। उन्हें क्या करना है कि अपने हाथ की जो फिंगर की जो टिप है, आगे का जो पार्ट है, उससे दोस्तों इन पॉइंट्स को दबाना है और इनको अच्छे से स्टिमुलेट करना है, फिर छोड़ देना है, फिर इनको दबाना है, फिर छोड़ देना है, फिर इनको दबाना है, फिर छोड़ देना है। कुछ इस तरह से इनको दबाइए और इनको स्टिमुलेट कीजिए। करने के बाद फिर छोड़ दीजिए, एक बार फिर कीजिए, फिर छोड़ दीजिए, एक बार फिर कीजिए और फिर छोड़ दीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको 5 मिनट ये थेरेपी करनी है और लगभग दिन में 3 बार आपको ये थेरेपी करनी है। करने के बाद आप देखिएगा पेशेंट को जो भी सांस से संबंधित जो प्रॉब्लम हो रही थी उसमें पेशेंट को बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों जिन पेशेंट की नाक बहने लगती है, जिनको नाक में से ब्लड आने लगता है, उनके लिए ये सबसे कारगर पॉइंट है, उनके लिए ये सबसे बेस्ट पॉइंट है। दोस्तों वहीं पीछे में ये ब्लैक कलर से मार्क पॉइंट आपको नजर आ रहा है, ये पॉइंट कैसे मिलेगा? जहां पर हमारे पीछे के बाल खत्म हो रहे हैं दोस्तों, वहीं पर ये मिडल में पॉइंट है, इसको हम लोग मेडुला का पॉइंट बोलते हैं। यहाँ पर आपको किसी भी प्रोब का इस्तेमाल नहीं करना है, अपने हाथ की उंगली की मदद से यहाँ पर प्रेशर कीजिए, फिर छोड़ दीजिए, अगेन डीप प्रेस, देन रिलैक्स। दोस्तों प्रेशर उतना ही कीजिए जितना पेशेंट सहन कर सके। करने के बाद आप देखिएगा कि पेशेंट को बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों आइए देखते हैं नाक से संबंधित एक्यूप्रेशर के पॉइंट्स हमारे फुट में कहां पर हैं। दोस्तों ये एक फुट मॉडल है और इससे आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं। दोस्तों पैर के नीचे में जो पैर का जो तलवा है, दोस्तों हमारी जो 5 पैर की उंगलियां हैं और जो पैर का अंगूठा है, ब्लैक कलर से मार्क पॉइंट आपको नजर आ रहा है। दोस्तों जो मिडल के जो ब्लैक कलर से मार्क पॉइंट है, ये साइनोसाइटिस के पॉइंट हैं, जिसको हम लोग साइनस बोलते हैं। दोस्तों जिन पेशेंट की नाक ब्लॉक हो जाती है, जिनको नाक बहने लगती है, जिनकी नाक में से खून आने लगता है, ये पॉइंट उनके लिए सबसे बेस्ट पॉइंट है। यहाँ पर आप किसी भी प्रोब की मदद से इनको प्रेस कीजिए, फिर छोड़ दीजिए, अगेन डीप प्रेस, देन रिलैक्स, फिर से डीप प्रेस कीजिए, फिर छोड़ दीजिए। करने के बाद देखिएगा पेशेंट की जो नाक बह रही थी, पेशेंट को जो ब्लड आ रहा था, वो ब्लड तत्काल बंद हो जाएगा। ये इतने कारगर पॉइंट है। दोस्तों ये पिट्यूटरी ग्लैंड का पॉइंट है, इसको भी हमें स्टिमुलेट करना है। करने के बाद आप देखिएगा पेशेंट को बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। वहीं दोस्तों ये नीचे में जो ब्लैक कलर से मार्क पॉइंट आपको नजर आ रहा है, दोस्तों ये पिट्यूटरी का पॉइंट है, ये मेडुला का पॉइंट है, ये गर्दन के पॉइंट्स हैं। यहाँ पर भी आपको किसी भी प्रोब की मदद से, अपने हाथ की उंगली की मदद से आप इनको स्टिमुलेट कीजिए, फिर छोड़ दीजिए, अगेन डीप प्रेस, देन रिलैक्स। करने के बाद आप देखिएगा पेशेंट में जो प्रॉब्लम हो रही थी, पेशेंट को काफी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों जब हमें सांस छोड़ने में तकलीफ होती है तो इसके लिए जो रेस्पॉन्सिबल ऑर्गन है वह है हमारा लंग्स, और दोस्तों जब हमें सांस लेने में तकलीफ होती है तो इसके लिए रेस्पॉन्सिबल ऑर्गन है हमारी किडनी। तो हमें यहाँ पर अपने इंटरनल ऑर्गन्स के जो पॉइंट्स हैं उनको भी हमें स्टिमुलेट करना है।
दोस्तों हमें यहाँ पर किडनी के पॉइंट्स को स्टिमुलेट करना है। जब हम इन पॉइंट्स को स्टिमुलेट करेंगे, करने के बाद आप देखिएगा पेशेंट को जो सांस लेने में जो तकलीफ हो रही थी उसमें पेशेंट को काफी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों ये जो पूरी ब्लैक कलर से मार्क लाइन है, इसको आपको किसी भी प्रोब की मदद से, अपने हाथ की उंगली की मदद से आपको इन पॉइंट्स पर स्टिमुलेट करना है। करने के बाद आप देखिएगा कि पेशेंट को जो तकलीफ हो रही थी उसमें पेशेंट को बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों जिन पेशेंट के अंदर एस्मा की प्रॉब्लम होती है यानी अस्थमा की प्रॉब्लम होती है, उनके लिए ये वाले पॉइंट्स बहुत बेस्ट पॉइंट है, उनके लिए ये वाले पॉइंट बहुत कारगर पॉइंट है। क्योंकि दोस्तों एस्मा के पेशेंट को भी सांस लेने में तकलीफ होती है। दोस्तों जब वो लोग भी इन पॉइंट्स को स्टिमुलेट करेंगे, करने के बाद उन्हें सांस लेने में और सांस छोड़ने में जो तकलीफ हो रही थी उनमें उन्हें काफी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। जब तक अपना और अपने चाहने वालों का ख्याल रखना, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा।